हेलो गाइस, अपने आदित्य मेडिकल चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाला हूँ टोरेक्स कफ साइरप के बारे में। दोस्तों, ये 100 ml की पैकेजिंग में आता है दोस्तों, और 126 रुपीज़ इसकी एमआरपी है। और ये कोई भी मेडिकल शॉप में इजीली अवेलेबल मिल जाएगा। दोस्तों, अभी बात करते हैं इसके यूजर्स के बारे में। तो दोस्तों, अगर आपको काफ़ी लंबे समय से खांसी है और वो जा नहीं रही है, तो आप उस कंडीशन में इस टोरेक्स कफ साइरप को यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, ये जो कफ साइरप है दोस्तों, ये ड्राई कफ के लिए काफ़ी अच्छी मानी जाती है। ड्राई कफ, स्मोकर्स कफ, क्रोनिक कफ, इस कंडीशन में आप इस साइरप को यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। और ये 10 ml के क्वांटिटी में लेना चाहिए दोस्तों। 10 ml सुबह और शाम में ले। और ये साइरप लेने से पहले आप डॉक्टर की सलाह से ले दोस्तों, ऐसे ना ले। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। थैंक यू।